क्लिनिकल साइंस, इंटरनल मेडिसिन अलॉन्ग बेसिक साइंस, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम हम स्टार्ट कर चुके हैं जी। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में जो हमने स्टार्ट किया यस्टरडे, जो हमने डिस्कस किया वो आपके पास ऑस्कल्टेशन ऑफ द हार्ट अलॉन्ग हार्ट साउंड्स हमने कहा था कि कैन बी नॉर्मल, कैन बी नॉर्मल, S1 S2 आपके पास ऑलवेज नॉर्मल। और इसके बाद आप लोगों ने बात की थी S3 S4 कैन बी नॉर्मल, कैन बी अब नॉर्मल, S3 आपके पास इसको भी हमने डिटेल में डिस्कस किया और S4 को भी। अब आप लोग हेडिंग दे दें अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स, हेडिंग दें अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स। तो आप लोग हेडिंग दें अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स। अगर हम अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स की बात करें ना, तो इसमें आपके पास कौन कौन से साउंड्स आ जाते हैं। अच्छा, अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स को करने से पहले ना दो टर्मिनोलॉजीज आप लोग याद रखें यहाँ पे, कि उन टर्मिनोलॉजीज में आपके पास लिखें जी, नंबर वन एक नोट लिखें यहाँ पे। एक होता है गैलप रिदम। क्या होता है जी? गैलप। व्हाट इज मीन्ड बाय गैलप रिदम? इसको आप लोग देखेंगे, ठीक होगा जी, गैलप रिदम। अब ये जो गैलप रिदम है, गैलप रिदम आल्सो नोन एज ट्रिपल गैलप, इसको आप लोग क्या कहते हैं? आल्सो नोन एज हाँ जी, ट्रिपल गैलप। इसको ट्रिपल गैलप भी कहा जाता है, तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। फिर उसके बाद आपके पास क्या है? अब ये जो ट्रिपल गैलप है ना, इसमें आपके पास है मतलब कि प्रीवियसली पेशेंट को कोई ऐसा मसला होगा जिसके अंदर आपको तीनों S1 हार्ट साउंड मिलेगा, इसमें S2 हार्ट साउंड मिलेगा और S3 हार्ट साउंड मिलेगा, तो इसको क्या कहते हैं? ट्रिपल गैलप। अब ऐसी कौन कौन सी आपके पास जनाबेली कंडीशन जिनमें S1 S2 S3 हार्ट साउंड मिल सकते हैं? तो आप लोग लिख लें कि जनाबेली इसके कुछ एटियोलॉजी, इसके लिखे एटियोलॉजी या काजेस। कि आपके पास कौन कौन से ऐसे काजेस, ऐसी कौन कौन सी कंडीशंस हैं जिनमें आपको S1 S2 S3 ये कंबाइन, ये तीनों आपको मतलब के साउंड्स मिलेंगे। उसमें आपके पास कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर है, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर। और कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर को आप लोगों को मैंने ये भी बताया था कि वेट बेरी बेरी भी कहा जाता है और विटामिन बी की डेफिशिएंसी से होता है, ये मैंने आपको ये बात कही थी। फिर उसके बाद आपके पास जनाबेली प्रेगनेंसी के अंदर, हाँ जी मुझे ये बताएं ना भाई, प्रेगनेंसी के अंदर आपके पास हमने मतलब के साउंड की बात की थी। फिर S3 हार्ट साउंड की आपने बात की थी ना प्रेगनेंसी में, बताएं ना प्लीज। यस सर। आपने S3 की इसमें भी बात की थी। फिर उसके बाद अनीमिया में बात की थी कि नहीं की थी? बताएं जी। हाँ यस जी, सर। अनीमिया की बात हुई थी। फिर आपके पास जनाबेली आईवी इन्फ्यूजन की आप लोगों ने बात की थी। आईवी इन्फ्यूजन में आप लोग क्या करते हैं कि मतलब के ब्लड किसी को ट्रांसफ्यूज कर देंगे, या किसी को आपने जनाबेली ड्रिप्स वगैरह जब लगाई है तो आपने साइड बाय साइड S3 हार्ट साउंड को जनाबेली मिस कर दिया। S3 हार्ट साउंड को जब मिस कर दिया तो मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि फर्स्ट साइन आपके पास इंक्रीज जेवीपी। अगर आपने जेवीपी को भी मिस कर दिया तो फिर पल्मोनरी हाइपरटेंशन, अगर आपने उसको भी मिस कर दिया तो लास्ट बट नॉट द लीस्ट पीडल एडिमा। तो ये बात आप लोगों ने की थी। फिर उसके बाद लिखे जी सबमिशन गैलप। एक आपके पास कौन सी है? गैलप रिदम है। दूसरा आपके पास कौन सा है? हाँ जी, सबमिशन। सबमिशन मिशन, सम का मतलब क्या है? सबको इकट्ठा ही कर दे, ठीक है। सबमिशन मिशन गैलप। तो अगर हम सबमिशन गैलप की बात करें ना, तो यहां पे जो आपने चीजें याद रखनी है, इसके अंदर जो आपके पास सिनेरियो है, इसमें आपके पास चारों साउंड आ जाते हैं, S1 S2 प्लस S3 प्लस S4, ठीक होगा जी। तो ये पॉइंट अब यहां पे देखिएगा, आफ्टर एमआई या फिर एंजाइना, आफ्टर एमआई या फिर एंजाइना अगर किसी को S1 S2 S3 S4 हार्ट साउंड्स आ रहे हैं, उसको सबमिशन गैलप कहते हैं। और इसके अंदर जो आपके पास काजिज है ना, उनकी बात कर लेते हैं जी। तो लिखें काजिज। अब इसमें जो काजिज आपके पास है उनके नाम के आपके पास हेडिंग दे जनाबेली आप लोग लिखें कंजेस्टिव, नंबर वन पॉइंट, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर आफ्टर, कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर आफ्टर एंजाइना, आफ्टर एंजाइना, एंजाइना के बाद ओवरलोड, ओवरलोड, ओवरलोड ड्यू टू, हाँ जी, ओवरलोड ड्यू टू एंजाइना प्लस एमआई, एंजाइना, एंजाइना प्लस जनाबेली एमआई, ठीक हो गया।
तो ये आपने पॉइंट याद रखना है। कार्डिक हाँ जी, कंजेस्टिव कार्डिक फेलियर आफ्टर एंजाइना ओवरलोड ड्यू टू जनाब एंजाइना प्लस एमआई। फिर इसमें ये पॉइंट आपके पास हो गया। अच्छा, कंजेस्टिव कार्डिक फेलियर आफ्टर एंजाइना, एक ये पॉइंट करें और दूसरा पॉइंट आप इसको लिखेंगे ओवरलोड। ओवरलोड एक ये कहा था, ओवरलोड ड्यू टू नाबेली एंजाइना प्लस एमआई। तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है। ठीक हो गया जी। तो भाई इनमें भी आप लोगों को क्या मिलेंगे, S1 S4 S3 S आपके पास 3 S4 ये वाले साउंड। सर ये दो अपने टर्मिनोलॉजीज याद रखनी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए। अच्छा, फिर उसके बाद लिखें जी अबनॉर्मल हार्ट साउंड। अब हम बात करने जा रहे हैं अबनॉर्मल हार्ट साउंड, और अबनॉर्मल हार्ट साउंड्स में आपके पास क्या है, नंबर 1 हेडिंग दे आप लोग जी स्नैप, हेडिंग दे नंबर 1 हेडिंग दे यहाँ पे स्नैप। हाँ जी, तो आप लोगों ने भाई स्नैप की बात की थी, SPAA स्नैप, SNP स्नैप। तो ये आप लोगों को स्नैप एक अबनॉर्मल साउंड है। अब हम देखेंगे कि स्नैप क्लिक आपके पास मतलब कि ये कब आते हैं। ठीक है, तो यहां पे लिखें जी अबनॉर्मल हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस्ड ड्यू टू, लिखें नंबर 1 इसका पॉइंट लिखें अबनॉर्मल हार्ट साउंड्स, abnormal heart sound, abnormal heart sound produce due to opening of abnormal valve, opening of abnormal valves ड्यूरिंग डायसिस्टोल। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है जी इसमें, ड्यूरिंग डायसिस्टोल। लफ्ज क्या है, डायसिस्टोल। जब डायसिस्टोल का फेज होगा ना, अगर उस दौरान सुन लें, वैसे तो नॉर्मली तो आपके पास ओपनिंग से किसी किस्म की कोई साउंड नहीं आता, ऐसे ही है ना। Yes, जब भी ओपनिंग ऑफ द वॉल से कोई साउंड आएगा तो आपके पास क्या होगा, ऑलवेज अबनॉर्मल, पैथोलॉजिकल। तो अबनॉर्मल हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस, एक लफ्ज आपने ये पॉइंट याद रखना है ओपनिंग वाला, ऑफ अबनॉर्मल वॉल ड्यूरिंग। अबनॉर्मल वॉल से मुराद अब क्या है, इसकी मैं बात करता हूं, मे बी के वॉल की स्टेनोसिस हो चुकी हो, मे बी के वॉल की रिगर्जिटेशन हो चुकी हो, ये आपके पास क्या है अबनॉर्मल वॉल ड्यूरिंग जनाबली डायसिस्टोल। अब लिखिए इसकी इटियोलॉजी। अब यहाँ पे अब मुझे एक बात बताएं, डायसिस्टोल के दौरान जब आपके पास वेंट्रिकल जनाबली रिलैक्स करते हैं तो उस दौरान कौन से वाल क्लोज होते हैं आपके पास, मतलब कि आपके पास कौन से वाल क्लोज होते हैं, मुझे जल्दी से, हाँ जी कौन से वाल, माइट्रल एंड टेवी, ऐसे है ना। जब वेंट्रिकल आपके पास मतलब के रिलैक्स में है, जब वेंट्रिकल्स आपके पास रिलैक्स में है, डायसिस्टोल में है, तो देन आपके पास ऊपर कौन से वाल ओपन होंगे, माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड, मतलब एवी वाल। ठीक है, तो यहां पे लिखें आपके पास माइट्रल वाल एंड कौन सी आएगी, ट्राइकस्पिड वाल, क्योंकि आपके पास जो राइट साइड है वहां पे ट्राइकस्पिड वाल है, और जो आपके पास जनाब अली जी लेफ्ट है वो वहां पे क्या माइट्रल वाल। इन दोनों के कॉम्बिनेशन को आप लोग क्या कहते हैं, एवी वाल, ऐसे ही है ना, इनको एवी वाल का। अच्छा, नॉर्मली मुझे एक बात, मैं मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, जब दरवाजा, अगर दरवाजे के जो हिंज है, अगर ये डोर है आपके रूम का, ये जो डोर है, इस रूम के जो डोर को जब आप ओपन करेंगे, अगर दरवाजे के जो कब्जे हैं, जो हिंज है, अगर वो बिल्कुल में फ्लो के साथ रन है, तो क्या उनकी कोई आवाज आएगी, क्या आवाज आएगी, हाँ, अनटिल अनलेस वहां पे किसी किस्म का कोई जंग वगैरह ना हो, वहां पे किसी किस्म की कोई डस्ट वगैरह ना हो। अगर उन कब्जों में, अगर उन हिंज में कोई डस्ट आ जाए तो वो मतलब चूचा की आवाज आएगी ना, दरवाजे की भी आवाज आएगी ना। वैसे नॉर्मली ओपन करने से दरवाजे की आवाज आती है, नो, क्लोज करने से आवाज आती है, ऐसे ही है। तो भाई अब मुझे ये बताएं, यहाँ पे भी जब किसी किस्म का पहले से जनाब कोई मसला, स्टेनोसिस, पहले से कोई कैल्शियम वगैरह या वॉल की स्टेनोसिस नर्विंग हो, तो फिर जब ये ओपन होगा तो उस टाइम एक आवाज आएगी ना, जिसको आप क्या कहते हैं, स्नैप कहते हैं। ठीक हो गया, तो ये पॉइंट लिखें इसकी इटियोलॉजी। नंबर 2 लिखें जी इटियोलॉजी। अब इसकी जब इटियोलॉजी की बात करेंगे, इटियोलॉजी, अच्छा तो यहां पे इटियोलॉजी की अगर बात करें ना, तो लिखें माइट्रल वाल स्टेनोसिस, एमवी स्टेनोसिस,
माइट्रल वाल स्टेनोसिस लिखें, और यहां पे आप लोग लिखें ट्राइकस्पिड वाल स्टेनोसिस। ठीक हो गया जी, ट्राइकस्पिड वाल स्टेनोसिस। तो इनसे आप लोगों को क्या आएगी जी, जनाबली आवाज है कि नॉर्मल आवाज, और जिसको आप लोग क्या कहते हैं स्नैप। अब आप लोग हेडिंग दी क्लिक, व्हाट इज मींट बाय क्लिक। ठीक होगा जी, ये क्लियर हो गया। हाँ जी, यस सर क्लियर। ओके। नेक्स्ट उसके बाद हमारे पास जो आगे इसका हमारे पास है एरिया जी, उसके बारे में लिखे क्लिक। नंबर 2 साउंड लिखे क्लिक। अब ये क्लिक का आपके पास साउंड कब आएगा, क्लिक साउंड। अच्छा, क्लिक के बारे में लिखे अबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू नंबर 1 पॉइंट अबनॉर्मल abnormal heart sound produce due to, हाँ जी, produce due to opening of opening, देख ले वर्ड ओपनिंग याद रखना है, ड्यू टू ओपनिंग ऑफ abnormal wall abnormal walls during लफज ड्यूरिंग जनाबे अली सिस्टोल। हाँ जी, ड्यूरिंग सिस्टोल। देख लें जी, ये पॉइंट मैंने चेंज कर दिया है, ये पॉइंट आपने याद रखना है। ड्यूरिंग सिस्टोल वहां पे क्या था, डायासिस्टोल, यहाँ पे क्या है आपके पास, बाकी सेंटेंस सारा सेम है, तो यहाँ पे क्या है आपके पास डायासिस्टोल, यहाँ पे क्या है सिस्टोल, मतलब कंट्रैक्शन। अब मुझे ये बताएं यार कि ड्यूरिंग सिस्टोल जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे उस दौरान किन मसल की, किन वॉल्स की आपके पास ओपनिंग होगी। हाँ जी, सेमिल्यूनर वॉल्स, यस सर। जिसमें आपके पास पल्मोनी वॉल, एओटिक वॉल है। ठीक है, तो यहाँ पे लिखिए पल्मोनरी वॉल एंड एओटिक वॉल, और कंबाइनली इनको क्या कहते हैं, सेमिल्यूनर वॉल। ठीक हो गई, सेमिल्यूनर वॉल। ओके, अच्छा, अब ये तो पॉइंट आपके साथ क्लियर है। नेक्स्ट जी, यहां पे बात कर लेते हैं आगे, इसकी लिखिए इटियोलॉजी। नंबर 2 पे लिखें जी इसकी आप लोग इटियोलॉजी। अगर हम इसकी इटियोलॉजी की बात करेंगे तो हमारे पास क्या आएगी, लिखें एओर्टिक स्टेनोसिस। नंबर 1 एओर्टिक स्टेनोसिस, वही कंसेप्ट है यार जो डोर वाला मैंने बताया। और नंबर 2 आप लोग लिखें जी पल्मोनरी स्टेनोसिस, पल्मोनरी वॉल स्टेनोसिस या एओर्टिक वॉल स्टेनोसिस। तो बात आपके पास है वही है। ठीक हो गया जी। सो ये दो आप लोगों ने मतलब देखें, बात वही है ना कि एक में डायसिस्टोल, एक में वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहे हैं, और ऊपर वाले जो एबी वॉल ओपन हुए। अगर उनमें कोई मसला है जनाब वाली वॉल्स की स्टेनोसिस का मतलब क्या है, नर्विंग। अगर वॉल की कोई नर्विंग है तो वहां पे जनाब वाली जब ओपन वो जोर लगाएंगे ना, हाँ यस जी सर। भाई, वो वॉल अगर उनकी नर्विंग है ड्यू टू एनी डिपोजिशन, एनी मतलब कि आपके पास आयंस की, कैल्शियम आयंस की फॉर एग्जांपल अगर डिपोजिशन, कोई फाइबर से कोई मसला पहले से बना, कोई इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस हुआ था, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं कोई इन्फ्लेमेशन हुई थी, पेरिकार्डाइटिस हुआ था फॉर एग्जांपल, या फिर वहां पे मतलब कि एंडोकार्डाइटिस हुआ, उसकी वजह से फाइब्रोसिस, इन्फ्लेमेशन से आपके पास जनाब फाइब्रोसिस से आपके पास जनाब वॉल की क्या हुई, हाँ जी स्टेनोसिस। फॉर एग्जांपल स्टेनोसिस की वजह से अब वहां पे जब वो ओपन होंगे तो ओपन होने से पहले कोई एक वाल मतलब कि जब वेंट्रिकल रिलैक्स करेंगे और वो वाल फिलिंग होनी होगी उस टाइम, या फिलिंग के लिए वेंट्रिकल्स आपके पास रिलैक्स करेंगे और वाल की क्या होगी ओपनिंग, और ओपनिंग से आपके पास क्या आवाज आएगी जिसको आप स्नैप कहेंगे। फिर जब वेंट्रिकल आपके पास सिस्टोल करेंगे मतलब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे उस दौरान इन वॉल्स में ओपन होना होता है। अगर इनकी स्टेनोसिस आपके पास हो जाए तो फिर एक प्रेशर आपके पास साउंड आएगा जिसको आप लोग क्या कहते हैं, क्लिक कहते हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है आपके पास कंसेप्ट। नेक्स्ट हेडिंग दे दे पेरिकार्डियल रब। हाँ जी, उसके बाद आपके पास हेडिंग क्या है, हाँ जी पेरिकार्डियल रब। नंबर थर्ड पे लिखें जी पेरिकार्डियल रब। ये अबनॉर्मल साउंड स्नैप हो गया, क्लिक हो गया, पेरिकार्डियल रब, ये आप लोगों ने याद रखने हैं। नंबर थर्ड पे लिखें पेरिकार्डियल जनाबेली रब। अब पेरिकार्डियल रब का आपस में स्क्रैचिंग है ना एक तरह से, ठीक है। अब यहां पे इसकी बात करेंगे, लिखें एन अबनॉर्मल स्क्रैचिंग हार्ट साउंड, लिखें नंबर 1 एन अबनॉर्मल जनाबे वाली स्क्रैचिंग
स्क्रैचिंग हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यूरिंग, हाँ जी, प्रोड्यूस ड्यूरिंग पेरिकार्डाइटिस। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। अब जब पेरिकार्डाइटिस होती है, इसमें जो हमारे पास कंसेप्ट है, इसकी पहले लिखें इटियोलॉजी, नंबर 2 लिखें जी इसमें इटियोलॉजी। अगर हम इसमें इटियोलॉजी की बात करें ना, तो आपके पास क्या है जी, वो पेरिकार्डाइटिस है, पेरिकार्डाइटिस, ठीक होगा जी। अब पेरिकार्डाइटिस में क्या होता है कि सरफेस आपके पास जो है ना एक तरह से रफ हो जाती है। हाँ जी, पेरिकार्डाइटिस में क्या होता है, सरफेस आपके पास रफ हो जाती है, जिससे विजरल एंड प्राइटल जो पेरिकार्डियम है ना, वो आपस में क्या करती है, रब करती है, ठीक है, आपस में स्क्रैचिंग। तो इसके अंदर आपके पास क्या होता है, हाँ जी, सरफेस ऑफ द, ठीक है, सरफेस विल जनाबली रफ, ये अपने लिए लिख लें रफ। इसमें आपके पास विजरल और प्राइटल, विजरल एंड प्राइटल लेयर, और ये भी आपके पास लेयर क्या करेंगे, बोथ, हाँ जी, विजरल एंड प्राइटल लेयर, विजरल एंड प्राइटल लेयर ऑफ पेरिकार्डियम विल रब, ये आपस में क्या करेंगे, रब करेंगे। और आपके पास ये ड्यूरिंग सिस्टोल एंड डायसिस्टोल प्रोड्यूस, ड्यूरिंग सिस्टोल एंड डायसिस्टोल, प्रोड्यूस पेरिकार्डियल रब, प्रोड्यूस पेरिकार्डियल जनाबेली आपके पास क्या करेंगे, रब को प्रोड्यूस करेंगे। तो ये आपने पॉइंट इसका याद रखना है। देखें, इसमें अगर किसी को जनाबेली कोई इंफेक्शन हुआ, होने से के बाद पेरिकार्डाइटिस हुआ, पेरिकार्डाइटिस की वजह से आपके पास जनाबेली क्या हुआ, सरफेस एरिया विल बी रफ, उसके बाद विजरल एंड प्राइटल जो पेरिकार्डियम आपस में क्या करती है जनाबेली, स्क्रैचिंग करती है, रब करती है, ठीक हो गया जी। तो उसकी वजह से पेरिकार्डियल रब आपको साउंड मिलता है, और ये बड़े स्पेशलिस्ट जो आपके पास डॉक्टर्स हैं वही इसको क्या करते हैं, सुनते हैं। अच्छा लिखे उसके बाद नंबर 4 अबनॉर्मल साउंड में लिखे पेरिकार्डियल नोक, क्या है जी, पेरिकार्डियल नोक, वो कहते हैं नोक करने से आपके पास मतलब कि क्या है, फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो ये आपके पास मतलब कि नोक करने से, ठीक है, आपके पास जो साउंड है। अब इसमें क्या है, एन अबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू, नंबर 1 लिखे एन अबनॉर्मल हार्ट साउंड, एन अबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू सडन हाल्ट, ये लिखें सडन HAULT, सडन हाल्ट इन डायसिस्टोल। अब मैं ये बताने लगा, हाल्ट इन डायसिस्टोल मतलब क्या, हाल्ट एक तरह से आप लोग ना इसको ऐसे याद रखें कि स्टॉप, ठीक है ना, स्टॉप के साथ इसको याद रख लें, स्टॉप। अच्छा जी, अब इसमें क्या है, ड्यू टू कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस, ड्यू टू constrictive पेरिकार्डाइटिस, अच्छा वो क्या कह रहा है, abnormal heart sound produced due to sudden stop in the diastole due to constrictive pericarditis। अच्छा जी, अच्छा इसको जरा सुन लें आप लोग। जब पेरिकार्डियम आपके पास कंस्ट्रिक्ट करती है ना, जब पेरिकार्डियम आपके पास क्या करती है, कंस्ट्रिक्ट करेगी,
तो इन्फ्लेमेशन की वजह से याद रखिएगा, तो ड्यू टू इन्फ्लेमेशन आपके पास वहां पे क्या होगा, मतलब फॉर एग्जांपल किसी को पहले इन्फेक्शन हुआ, सुन ले, पहले किसी को इन्फेक्शन हुआ, इन्फेक्शन होने के बाद यहाँ पे भी इन्फेक्शन होता है, उसका आपके पास जो एक साइन है वो आपके पास क्या है जी, इन्फ्लेमेशन है ना। तो इन्फ्लेमेशन के बाद आपके पास क्या होती है, तो आपने इन्फ्लेमेशन को ठीक नहीं किया, आपके पास क्या होगी, वहां पे नेक्रोसिस होगी ना। तो नेक्रोसिस आपके पास और नेक्रोसिस की वजह से आपके पास जो एरिया है, जो स्पेस है, वो क्या हो जाती है, कम के ज्यादा, स्पेस विल बी डिक्रीज, आपके पास स्पेस क्या होगी जनाब, डिक्रीज होगी। जब स्पेस आपके पास डिक्रीज होगी तो आपके पास कंट्रिक्शन, कंट्रिक्शन लीड टू द स्कार। अब सुन ले भाई, दिस इज अ सिंपल फॉर्चून ऑफ ह्यूमन हार्ट, इसको जरा थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिएगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल कॉन्स्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस, मैंने ये कहा कि किसी को पहले कोई हुआ जी इन्फेक्शन, फॉर एग्जांपल किसी को क्या हुआ जी इन्फेक्शन, इन्फेक्शन होने से वहां पे क्या होगा, हाँ जी, इन्फेक्शन लीड टू द इन्फ्लेमेशन, ऐसे ही है। इन्फ्लेमेशन जब होगी तो इन्फ्लेमेशन की वजह से आपके पास क्या होगा, नेक्रोसिस, ऐसे ही है। अब जब नेक्रोसिस होगी तो नेक्रोसिस की वजह से आपके पास क्या होगा, कंस्ट्रिक्टिव, कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डिस। भाई नेक्रोसिस की वजह से स्पेस तो कम हो जाएगी, हाँ जी, स्पेस आपके पास क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब स्पेस आपके पास कम होगी तो मुझे आपने ये बताना कि ये क्या आपके पास डायलेशन मतलब कि कम होगी कि ज्यादा, डायलेशन आपके पास हो सकेगी प्रॉपर, नो सर। तो ये मतलब कंस्ट्रिक्ट ही करेगा ना, जब भी हार्ड करेगा ज्यादा कंस्ट्रिक्ट ही करेगा ना। मतलब क्या कि नेक्रोसिस हुई है, मैं कहता हूं कि ये पेरिकार्डाइटिस है, अब साइडों पे इन्फ्लेमेशन, इसकी नेक्रोसिस हुई तो इसकी डायलेशन आपके पास मैक्सिमम हो सकेगी, नो। तो जब ये वेंट्रिकल डायलेट करना चाहेंगे, अपनी डायलेट को स्टॉप कर लेंगे ना, तो लेकिन ये कंस्ट्रिक्ट तो करेंगे ना, कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस की वजह से जब हम जोर से भी कंस्ट्रिक्ट करेंगे तो फिर आपके पास एक साउंड प्रोड्यूस होगा, वो आपके पास पेरिकार्डियल नोक होगा, ठीक है। तो ये भी आपने पॉइंट याद रखना है। एंड अबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू सडन स्टॉप डायसिस्टोल, मतलब कि ये साइड स्पेस कम हो गया, इसने डायसिस्टोल अपना सडन स्टॉप कर लिया क्योंकि बाहर स्पेस ही नहीं है तो करने के लिए इसको डायलेट, तो ड्यू टू कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस, तो कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस की वजह से मतलब स्पेस कम होने की वजह से आप लोगों को ये पॉइंट पता होना चाहिए, ठीक होगा जी। तो ये आपके पास इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हमारे पास एक लेक्चर ऑफ सीरीज है जो कि हार्ट साउंड्स है, हार्ट्स मर्मर्स है, सॉरी। तो मर्मर्स आल्सो अबनॉर्मल साउंड्स, मर्मर्स को हम ज्यादा एक लेक्चर ऑफ सीरीज में करेंगे, ठीक है। उसके प्रॉपर मतलब कि क्योंकि उसमें एमसीक्यूज है तो हार्ट मर्मर्स को सेपरेट करेंगे। दिस इज ऑल अबाउट हार्ट साउंड्स एंड नॉर्मल हार्ट साउंड्स एंड आल्सो अबनॉर्मल हार्ट। अबनॉर्मल हार्ट साउंड्स में हमने क्या क्या अभी पढ़ा, स्नैप्स पढ़ा है, क्लिक पढ़ा है, हमने पेरिकार्डियल रब पढ़ा है, हमने पेरिकार्डियल नॉक पढ़ा है, ठीक होगा जी। और आप लोगों ने S3 और S4 के साथ उसके अबनॉर्मलिटीज को चेक कर लिया था, ठीक होगा जी। Any question after this, please? Clear. Clear. Thanks for your attention. Thanks for your listening. Lecture dismissed till tomorrow.